ऐसे करते हैं, वो पूरा सर घुमा देता है। ऐसे नहीं करना है, जस्ट क्या करना है हमको, ये जो ट्रांसफर प्रोसेस है सीपू का, इसको यही से लेना है, ठीक है ना। ऐसे इसको रोटेट किया, स्ट्रिप किया, एंड ये थ्रस्ट होगा टुवर्ड्स द आईबॉल, ठीक है, ऑपोजिट आईबॉल के लिए, ठीक है। मैं इसको मैंने ये हैंड को कोई यूज ही नहीं किया, मैंने सब ये हैंड यूज मैं जस्ट उसका पोजीशन देखूं। साइड बेंडिंग, यहाँ पे मैंने पहले ये सब ट्रांसवर्स प्रोसेस में अगर मुझे किया हाँ आप बता देंगे ऐसे, इसको स्ट्रेट है, अभी साइड बेंड, रोटेशन, इंटरेस्ट टुवर्ड द, ये ऐसे नहीं जाओगे, ऐसे ऐसे जाओगे तो C6 हो जाएगा। ओके, अच्छा इस पोजीशन लोअर सर्वाइकल का भी दे सकते हैं। हाँ इस पोजीशन लोअर सर्वाइकल में भी ना, तब आपका हैंड पोजीशन यही पे आ गया। लोअर सर्वाइकल में कहाँ जाएगा पोजीशन? सर ये पहले, सर ये एक रूल्स, ये ऑक्सीपुट, आई बॉल, माउथ, देन चीन, शोल्डर, देन आपका जो निपल है, ये ऐसे आता है। C7 नहीं बोला। मैं आपको दे दूंगा। नहीं इसमें पोजीशन क्या है इसमें? ऐसा सेम रखा- पोजीशन, पोजीशन सेम है सर, पोजीशन सेम है सर। C3-4 में ये डायरेक्शन ट्रांसवर्स ये आ जाएगा। जैसे इसमें किया, सबसे पहले क्या किया इसमें, इसको फ्लेक्शन किया, साइड बेंडिंग, रोटेट, बट कभी सर दिस इज द न्यूट्रल, ठीक है। मैंने एसेस किया, मुझे C4 पे गया, मैं C4 को मैंने किया, ओके, देन साइड बेंडिंग, साइड बेंडिंग, रोटेशन, देन रोटेशन। बट कभी ये चीन सर, ये सेंट्रल लाइन के बाहर नहीं आना चाहिए। अच्छा ये इसी लेवल पे रहेगा। हाँ ऐसे ऐसे हाँ ऐसे नहीं होना चाहिए, हाँ हाँ वो गलत हो जाएगा। ओके, देन विल डू द फोर्स फ्रॉम हियर। I will send it a vector, okay, Towards- direction. Force from this side only. हाँ Okay. Same in the setting also. This is the setting spine. also.